इसका फ़ैन है ये माशाल्लाह से हमने इसको देखिए प्रॉपर तरीके से रिपेयर करा है। देखिए इसकी ये हार्ट बीट यहाँ से तेज़ होती है, ठीक है। ये देखिए हार्ड हो गई। इसको अगर मैनुअल चलाना है आपने 1 पे कर दें, ये देख सकते हैं। ये डिजिटल चीज़ है इलेक्ट्रिकल। इसको देखने में माशाल्लाह कितनी अच्छी स्मूथ चल रही है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है इसमें। ये फ़ैन चल रहा है इसका तो प्रॉपर तरीके से देखिए। या आपने अगर इसकी एडजस्टमेंट करनी, ये इसकी एडजस्टमेंट है। वैसे एडजस्टमेंट कर लें आप, जैसे दिल चाहे वैसे कर लें, यूँ चला लें।